अरे अरे बच्चों, अरे इन दादाजी की तो गर्दन ही गायब है। तो इनकी गर्दन कहाँ गई है? तो ढूंढते हैं कहाँ पर गई, कहाँ पर गई। अरे दोस्तों, ये रही गर्दन। एक काम करते हैं, इन दादाजी की गर्दन यहाँ पर छुपा देते हैं। तो इसके लिए मैं ये बड़ी सी चम्मच लूँगी। अब इस पे खड्डा खोदती हूँ मैं। टिन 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 टिन। अरे बाप रे, ये देखो बच्चों, ये हमने बड़ा सा खड्डा खोद दिया है। अरे ये रही दादाजी की गर्दन, तो जल्दी से इसमें छुपा देते हैं। ये गई गर्दन अंदर। अब मैं रेत डाल देती हूँ। अरे बाप रे, ये रेत डल गई है। अरे बाप रे, इन दादाजी की तो बाल ही नहीं है। तो इनकी बाल ढूंढते हैं जल्दी से। अब बाल किसी ने यहीं पे छुपाए थे, इसलिए बाल को ढूंढते हैं। अरे बाल कहाँ होंगे, कहाँ होंगे, कहाँ होंगे, कहाँ होंगे? अरे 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 अरे, ये रहे बाल। ये मैं लगाऊंगा। अरे देखो, ये लगाएगा बच्चा। देखते हैं ये बाल कैसे लगाता है ये छोटा सा बच्चा। अरे बाप रे, इसने तो गिरा दिए। अब तो मुझे ही लगाना पड़ेंगे। ये मैंने लगा दिए हैं बाल। मम्मी की बात। अब ये है हमारी गाय। टुनटुन मौसी आने ही वाली है, तो हम इनकी गर्दन जल्दी से ढूंढ लेते हैं। अब इनको यहाँ पे खड़ा कर देते हैं। अब इनकी गर्दन कहाँ पर मिलेगी? हमने शायद यहीं छुपाई थी, तो जल्दी से हम ढूंढते हैं। गर्दन मिल जा, गर्दन मिल जा, गर्दन मिल जा, गर्दन मिल जा। अरे वाह दोस्तों, ये मिल गई हमारी गर्दन। तो हम जल्दी से गर्दन इनकी यहाँ पर लगा देते हैं। ये लग गई हमारे दादाजी की गर्दन। अरे बाप रे दोस्तों, ये रहा हमारा डंपर। एक काम करते हैं, हम इसमें हम रेत डालते हैं। तो हम रेत डालने के लिए कुछ लाते हैं। तो दोस्तों, हमने ये ले लिया है। अब जल्दी से हम इसमें रेत भरकर इसमें डालते हैं। ये मैंने रेत भरी और इसमें डाली, और ये भी रेत भरी और डाली। अब ये रेत भी भरी मैंने, डाली। ये मज़ा आ गया मुझे तो मिट्टी में खेलकर। ये हमने रेत डाल दी। अब कितना और भरेंगे? थोड़ा सा और, बस। मज़ा ही मज़ा। बच्चों, आपने कभी भरे हैं इसे डंपर पानी रेत से? ये मैंने रेत से डंपर भर दिया मेरा। आधा ही भरूंगी मैं, क्योंकि फिर डंपर चलेगा नहीं हमारा। ये हमारा डंपर पूरा रेत से भर गया है। अब जल्दी से इसको ले चलते हैं। अरे बाप रे, ये तो रेत में ही फंस गया। अब क्या करें इसका? अब कैसे क्या करेंगे? अब तो रेत में फंस गया है हमारा डंपर। एक काम करते हैं, इस डंपर को खाली करना पड़ेगा। तो हम जल्दी से खाली करते हैं। अरे देखो बच्चों, ये हमारा डंपर हवा में लटक गया है। रेत कुछ ज़्यादा ही हो गई है। अरे अरे नंदनी बेटा, तुमने डंपर कुछ ज़्यादा ही भर दिया है। अब एक काम करो, थोड़ा सा भरो, थोड़ा सा भरो। हाँ बेटा, थोड़ा सा निकाल दो रेत इसमें से, फिर चलेगा ये डंपर। चलो एक काम करते हैं, इसमें निकालते हैं। अब जल्दी से मैंने थोड़ा सा लिया और ये रेत हमने खाली कर दी है। ये रेत भी खाली कर दी है। अब ये खाली हो गया है थोड़ा सा। अरे वाह, अब ये नहीं फंसेगा। अब इसको नहीं फंसेगा। अब इसको चलाते हैं। ओ ये चल रहा है, चल रहा है। अब थोड़ा सा और चल जाए, थोड़ा सा और चल जाए। अरे बाप रे, ये तो यहाँ पर फंस गया है। एक काम करते हैं, हम इसको उठाते हैं और चलाते हैं। तो बच्चे चलाओ। तो ये एक बच्चा आ गया है। अब इसको डंपर को चला रहा है, चला रहा है, चला रहा है। अरे बाप रे, डंपर वो गया। अरे रेत बिखर रही है। अरे ये रहा हमारा डंपर। अरे बाप रे, ये तो कहीं गिर ना जाए। अरे इस बच्चे ने तो हमारी रेत यहाँ बीच रास्ते में ही खाली कर दी है। अब एक काम करेंगे, ये रेत फिर से डालते हैं, क्योंकि इसने तो गलत जगह पर खाली कर दी है। अब ये बच्चा डालेगा इसमें। बच्चों, आपने कभी भरे हैं ऐसे डंपर पानी के? पानी के नहीं, रेत के। अरे तुम मिट्टी ही क्यों भर रहे हो? चलो, इसने भर दिया है। अब ले जा रहा है ये डंपर। गया डंपर, हमारा डंपर गया। तो ये डंपर खाली करके फिर से आ गया। एक काम करते हैं, हम इसमें सभी गुड़िया को भर के ले जाते हैं। तो हम एक एक करके गुड़िया डालते हैं इसके अंदर। तो सबसे पहले मैं डालूंगी इसे। इसका नाम है चिंकी। ये बेटी हमारे डंपर में। इसका नाम है मिंकी। तो ये भी बेटी हमारे डंपर में। अब आएगी राधा। ये है राधा। ये है चेष्टा। चेष्टा आ गई। अब किसको बिठाएं? अरे ये छूट गया है। ये है शिवांश। पर शिवांश तो आ ही नहीं रहा है इसमें, इसलिए हम इसको बिठाते हैं, जीव को। इसका नाम है जीव को। एक काम करते हैं, हम इस शिवांश को नीचे उतार देते हैं, क्योंकि ये नहीं आ सकता है। ये सारी लड़कियां हैं।
नहीं मैं तो बैठूंगा। अरे ये तो बैठेगा, इस बच्चे ने तो बोला मैं तो बैठूंगा। मैं गाड़ी में। अरे नहीं नहीं, गाड़ी नहीं, गाड़ी नहीं, नहीं गाड़ी में तो ये गिर जाएगा, ये फूट जाएगा, शिवांश मर जाएगा फिर। इधर ही पकड़ के रख। अरे पकड़ के नहीं रखना है। कट्टी जा रहे हैं, वाह वाह, डम्पर के साथ। बहारो फूल बरसाओ, मेरा डम्पर जा रहा है, मेरा डम्पर जा रहा है। अरे यहाँ तो बच्चों की हालत बहुत ख़राब हो गई है, इसे सही से बिठाओ वरना ये गिर जाएगी। हाँ हमने बिठा दिया है, अब चलो। बहारो फूल बरसाओ, मेरा डम्पर चला गया है, मेरा डम्पर चला गया है। अरे दोस्तों वो गया हमारा डम्पर, बाय बाय डम्पर। साथ में हमारी गुड़िया भी चली गई। फिर आना जल्दी से हमारे घर। डम्पर बाय बाय डम्पर। अरे बाप रे, ये गया हमारा डम्पर। अरे ये गुड़िया तो गिरने वाली है। अरे बाप रे, इसको तो चोट आई है, तो जल्दी से हम इसको फिर से अंदर डालते हैं। चलो बैठो, तुम्हें तो चोट आ गई है, अब इसको फिर से घर ले जाते हैं। चलो रिटर्न घर पर ही चलो तुम। अब हम फिर से गिरा दी गुड़िया को। अरे बाप रे बच्चों, ये गुड़िया फिर से गिर गई है, इसको यहाँ पर बिठाते हैं। अब जल्दी से फिर चलो। ये शिवांश ड्राइवर है, इसको चलाना नहीं आता। बस तो ये रहा, पर ये डंपर कैसे चल रहा है, इसे तो ये छोटा सा बच्चा चला रहा है। चलो चलो चलो, ये गया हमारा डंपर। ये फ्लावर यहाँ पे ले गया। गया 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 हमारा डंपर, गया, हो रहा हमारा डंपर। घर पे चल के तो ये रहा हमारी रेत। तो जल्दी से हम इसमें कुछ डालते हैं। अब क्या डाले क्या डाले, हम इसमें कुछ सामान डालते हैं और फिर ढूंढेंगे। ये मैंने कुछ डाला है सामान। खाने के लिए, कुछ खाने के लिए ले जा रहे हैं। क्या खाने के लिए ले जा रहे हो? अरे बच्चे तो फिर से डम्पर ले गए हैं। ये रही हमारी गुड़िया प्यारी सी, ये रहा हमारा सारा किचन। अरे इनकी तो गर्दन फिर से गिर गई है, तो जल्दी से हम इनकी गर्दन लगाते हैं। अब ये रहा, अब हम जल्दी से निकालते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। अरे बच्चों, ये बन गया हमारा सारा बर्तन। अब हम जल्दी से इस बर्तन को निकालते हैं। अब देखते हैं आगे की स्टोरी में क्या होता है। हमारी गुड़िया तो इन बच्चों ने पता नहीं कहाँ पे गायब कर दी है। चलो ढूंढते हैं। चलो हमारी गुड़िया को ढूंढने हमारा टेंट गया है। अरे ये रही हमारी ये गुड़िया, तो जल्दी से हमें इसमें डालते हैं। चलो दूसरी गुड़िया ढूंढते हैं। दूसरी कहाँ गई कहाँ गई कहाँ गई? अरे ये रही, चलो इसको भी अंदर डालते हैं। हमारी गुड़िया कहाँ पर डालती है बच्चों ने? चलो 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 चलो, कहाँ गई कहाँ गई? अरे हमारी तीसरी गुड़िया तो ये रही। अरे हाँ, वो रेड रेड दिख रहा है, वो है हमारी गुड़िया। चलो चलो चलो। अरे बाप रे, ये गुड़िया तो हमारी यहाँ पर रही है, बेचारी को किसने फेंक दिया है। अब जल्दी से हम इसमें डालते हैं। चलो ये डाला हमने गुड़िया, और फिर हम ले चलते हैं दूसरी गुड़िया की ओर। चलो चलो। अरे ये रही एक और गुड़िया, तो जल्दी से हम इस गुड़िया को अंदर डालते हैं। ये हमने डाली गुड़िया। अब हमारी सारी गुड़िया आ गई है अंदर। चलो हम फिर से घर पे जाते हैं। ये हम घर पे जा रहे हैं। ये वाह, मज़ा आ गया आज तो गुड़िया ढूंढने में। अब फिर से घर पे चलो चलो। अरे ये रास्ता लगा हुआ था, अब जल्दी से इस रास्ते को बंद कर देते हैं। और ये रही हमारी गुड़िया। चलो थोड़ा सा आगे चलो, आगे चलो थोड़ा सा। अरे वाह, हम आ गए अपने घर पर। ये मज़ा आ गया आज तो।